नमस्कार दोस्तों। आज हमारे पास एक टेक्नो 5 का मॉडल का 4000 वाट का एक मॉसफेट है। इसको हमने रिपेयर किया है। इसमें एक चैनल में साउंड कट रहा था, इसको रिपेयर किया है। इसमें एक साउंड की आईसी लगाया हमने इसमें, और पीछे बोर्ड में कोई प्रॉब्लम था वो रिपेयर किया है। बहुत अच्छा डंपिंग इसका। इसकी टेस्ट करवाते हैं हम आपको। थैंक यू दोस्तों। किसी को भी मॉसफेट वगैरह रिपेयर करना हो तो ब्यावर में हमारी शॉप है, न्यू विमल डीजे साउंड के नाम से। ज़रूर पधारें। किसी भी तरह का मॉसफेट हो, धन्यवाद। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को फॉलो करें। धन्यवाद।